अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, खैर खैरियत से होंगे, तबीयत से ठीक होगी। मैं हूं शहनशाह बाबर, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हाशमी मुंडा। तो व्यूअर्स, आज का जो डेली हमस्टर कमेंट में जो डेली सेफर लगने वाला है 16 जुलाई का जो डेली सेफर है, तो आपको बताते चले और आगे चलते हैं वो लगने वाला है। तो उससे पहले अगर जिन्होंने मेरे चैनल यानी हाशमी मुंडा को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर एंड कमेंट्स लाजमी दें। तो तमाम व्यूअर्स, तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि इसको सब्सक्राइब करें और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। तो देख सकते हैं अभी मैंने जो डेली सेफर पर जो अल्फ़ाबेट्स लगाने हैं, तो अभी ये देख सकते हैं ये रेड है, तो अभी देखें ये स्याह हो जाएगा। जब मैं इस पर दबाऊंगा तो ये देख सकते हैं व्यूअर, ये स्याह हो चुका है। फिर कुछ देर बाद ये रेड हो जाता है, तो देख सकते हैं रेड भी हो चुका है। तो अभी मैं जो कोड लगाने वाला हूँ वो सब मैं आपको आखिर में बताऊंगा। तो देख सकते हैं अभी जो आज का न्यू डेली सेफर कोड लगने वाला है वो डी है पहला कोड, उसके बाद ई है, तो उसके बाद एक्स है। तो ये देख सकते हैं व्यूअर्स, ये टेक द प्राइस मैंने जो आज डेली सेफर कोड लगाया है। तो तमाम व्यूअर्स को मैं आखिर में जो कोड देने जा रहा हूँ, ये वाला जो कोड है इस्तेमाल करें, DEX डेक्स। तो इसका मैं थोड़ी सी वजाहत भी साथ कर दूंगा और सामने स्क्रीन पर भी इनका कोड लगा दूंगा। तो व्यूअर्स, मैंने ये कोड लगा दिया। तमाम व्यूअर्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।